जब भी कभी मेरी याद आएगी ना, तो फिर कभी रोना मत, क्योंकि मैं तुम्हारी आंखों में एक भी आंसू नहीं देख सकता। मैं चाहता हूँ कि तुम जहाँ भी रहो हमेशा खुश रहो। अगर तुम मेरे साथ नहीं रहती हो तो क्या हुआ, तुम्हारी यादें तो हमेशा मेरे साथ रहती हैं। शेयर चैट।